वज़ीर आज़म इमरान खान की साबिक बीवी जमाइमा गोल्ड स्मिथ ने सोशल मीडिया साइट ट्विटर पर लिखा, मेरे बच्चे यहूदियों की गोद में परवरिश पा रहे हैं। ये आज मरियम नवाज ने कहा। उन्होंने मजीद लिखा कि मैंने पाकिस्तान में छोड़ दिया था क्योंकि एक अशरे से मखसूस मीडिया और सियासतदानों की वजह से मजहबी मुनाफरत और तासुब का मुझे सामना था। हर हफ्ते मेरे घर के बाहर मुझे मारने की धमकी दी जाती और मेरे घर के बाहर एहतजाजी मुजाहिरा भी किया जाता, मगर आज भी ये सब कुछ हो रहा है। इसमें कोई शक नहीं कि सियासत बहुत ही गंदी गेम है, मगर ये इतनी गंदी सिर्फ पाकिस्तान में है क्योंकि यहाँ सियासतदान एक दूसरे को पछाड़ने के लिए उनके ख़ानदान और बच्चों को एक्सपोज करने में ज़्यादा आसानी महसूस करते हैं। रवां हफ्ते आज़ाद कश्मीर में होने वाली इंतखाबी मुहिम के दौरान जलसों से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान और मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज़ ने जो कुछ कहा वो सियासी रवायात और तहजीब के ख़िलाफ़ है, क्योंकि PTI और नून लीग के सियासी अकाबरीन अखलाकियात की हदों को फलांगते नज़र आते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को तनक़ीद करते नज़र आते हैं कि वो तिब्बी बुनियादों पर इलाज की गरज से बाहर गए और अब अपने पोते का पोलो मैच इंजॉय कर रहे हैं। गरीब लोग जेल जाते हैं जबकि अमीर लोगों को NRO मिल जाता है। इसके जवाब में मरियम नवाज़ ने जलसा आम से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान को खूब आड़े हाथों लिया कि जुनैद सफदर नवाज शरीफ का पोता है, वो यहूदियों की गोद में नहीं पला बड़ा। लिहाजा अब इमरान खान और फिर मरियम नवाज़ की तकारीर को मद्देनज़र रखते हुए जमाइमा गोल्ड स्मिथ ने ट्वीट करते हुए पाकिस्तानी सियासतदानों को बच्चों पर तनक़ीद करने और लिसानी और मजहबी अकायद को तनक़ीद करने से गुरेज करने का मशवरा दिया है। इस वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाएं, साथ में बेल आइकन को दबाएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ मैसेंजर पर, फेसबुक पर और व्हाट्सएप पर।